हेलो मेरे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है ACNR टेक। मैं हूं आपका दोस्त और इस चैनल का होस्ट है एहतसाम अख्तर। दोस्तों, हर बार की तरह लेकर आए हम एक नया वीडियो। इस वीडियो में हम बात करने वाले, जैसे कि आप लोगों को पता है, टाइप्स ऑफ कंप्रेसर के बारे में। कितने टाइप्स के कंप्रेसर होते हैं, कितने प्रकार के कंप्रेसर होते हैं, कहाँ कहाँ यूज़ होते हैं, क्लासिफिकेशन क्या है इनका, यूज़ होते हैं VRF में कौन से यूज़ होते हैं, चिलर्स में कौन से यूज़ होते हैं, इंडिविजुअल्स में कौन से यूज़ होते हैं, और इसके कुछ पार्ट्स के बारे में भी हम जानेंगे किस प्रकार से ये काम करते हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरुआत करते हैं अपने इस वीडियो को। तो दोस्तों, हम बता दें कि सबसे पहले हम बात करने वाले टाइप्स ऑफ कंप्रेसर में सिर्फ HVAC कंप्रेसर्स के बारे में। जी हाँ दोस्तों, हालांकि बहुत सारे एयर कंप्रेसर वगैरह होते हैं, बट हम HVAC कंप्रेसर्स को ही कवर करेंगे। HVAC में जो यूज़ होते हैं कंप्रेसर, हम उतना डिटेल्स में नहीं जाएंगे। पॉजिटिव का है, पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट या फिर डायनामिक कंप्रेसर की तरफ नहीं जाएंगे। तो दोस्तों, शुरुआत करते हैं रोटरी कंप्रेसर से। पहला हमारा होता है रोटरी कंप्रेसर, फिर दूसरा नंबर पे आ जाता है दोस्तों रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर। हम देखेंगे कहाँ पे यूज़ होते हैं, रोटरी कहाँ यूज़ होता है, रेसिप्रोकेटिंग कहाँ यूज़ होता है। और तीसरे नंबर पे दोस्तों हमारा था स्क्रॉल कंप्रेसर। फिर इसके बाद चौथा जो हमारा है स्क्रू कंप्रेसर है। ये चार है दोस्तों जो यूज़ होते हैं हमारे HVAC में। और पांचवा दोस्तों लास्ट है ये, जो यूज़ होता है एज अ सेंट्रीफ्यूगल, जिसे हम नाम से जानते हैं। जी हाँ, सेंट्रीफ्यूगल पंप भी आते हैं, बट सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेसर भी आते हैं। तो चलिए इसको एक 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 करके देखते हैं, इसके डिटेल्स क्या है। दोस्तों, शुरुआत करते हैं हम सबसे पहले रोटरी कंप्रेसर से। तो रोटरी कंप्रेसर के अगर करेक्टरिस्टिक हम देखें तो रोटरी कंप्रेसर दोस्तों आता है हमारा 0.5 TR से 3 TR तक। जी हाँ, ये आधा टन से 3 टन तक आता है। ये हार्मेटिक कंप्रेसर होता है। अब हार्मेटिक दोस्तों क्या होता है? हार्मेटिक मतलब कि जिसको आप रिपेयर नहीं कर सकते, मतलब वो ओपन टाइप नहीं होता, आप उसको खोल नहीं सकते हो। अगर आपको रिपेयर करना होता है तो उसे पूरे काटना होता है। और दोस्तों, इसका जो तीसरा करेक्टरिस्टिक है दोस्तों, ये कंज्यूम लेस पावर, ये लेस पावर कंज्यूम करता है। और ये देखने में मिलता है दोस्तों आपको नॉर्मल स्प्लिट्स वगैरह में। ये आप अगर इसके थोड़े डायग्राम्स को देखें कि किस तरीके से ये काम करता है, तो यहाँ पे आपको एक रोटर दिखता है, सक्शन पोर्ट आपको दिखता है, डिस्चार्ज पोर्ट दिखता है। तो ये जैसे ही मोटर स्टार्ट होता है इसका, जब हम पावर देते हैं तो ये रोटर घूमता है और जो गैस है उसे कंप्रेस करता है, सक्शन से लेता है और फिर डिस्चार्ज से ये आगे देता है कंडेंसर की तरफ। तो दोस्तों, उतना डिटेल्स में फ़िलहाल हम नहीं जा सकते हैं क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा लग जाएगा, वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। हम अगले कोशिश करेंगे कि सब कंप्रेसर के बारे में डिटेल्स में अगला वीडियो में बताए। तो दूसरा कंप्रेसर है दोस्तों हमारा रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर। तो दोस्तों, रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर क्या होता है मैं बताता हूँ। ये 3 टाइप्स में आ जाते हैं। एक ओपन टाइप्स होता है जो चिलर्स में यूज़ होता है, 4 TR से ये 15 TR तक यूज़ होता है। ये 3 फेज़ का कंप्रेसर होता है, ठीक है। अगर मैं इसका आपको पिक दिखाऊं तो पिक से ही आपको पता चलेगा, यहाँ पे स्क्रूज वगैरह होते हैं जिससे ये रिपेयर हो जाता है। अगर ये ख़राब होता है तो गैस्केट वगैरह इसका चेंज करके एक बार ये इसे फिर से ये रिपेयर हो सकता है, फिर से यूज़ होगा। और दूसरा दोस्तों हमारा आता है इसी में सेमी हर्मेटिक। सेमी हर्मेटिक दोस्तों ये भी चिलर्स में यूज़ होता है, 50 टन से 150 TR के बीच आता है ये। और ये भी सिमिलरली आपके ओपन टाइप की तरह ही होता है। आप यहाँ पे बोल्ट्स वगैरह देख सकते हो कंप्रेसर पे, जब कंप्रेसर ख़राब हो जाए तो इजीली ये रिपेयर हो जाता है। तीसरा दोस्तों हो जाता है हमारा हार्मेटिक कंप्रेसर। हार्मेटिक जैसे कि मैंने पहले बताया कि रोटरी में भी जो होता है, तो इसे हमें रिपेयर करने के लिए काटना पड़ता है, मतलब ये रिपेयर होता ही नहीं, यूज़ एंड थ्रो है कैसा जी कह दो। तो ये देख सकते हैं आप, इसका ये पिक है जो फ्रिज वगैरह में यूज़ होता है। 1/8 HP से आपका 4.5 HP तक जाता है, बहुत कम टन में आता है ये। और दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आगे आप देखेंगे कि इसका वर्किंग प्रिंसिपल क्या है। तो जिस तरीके से दोस्तों कार में जो इंजन यूज़ होता है, ये सिमिलरली इसी तरीके का यूज़ होता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे क्रैंकशाफ्ट है, पिस्टन्स है, वैल्व्स हैं। तो क्या होता है दोस्तों, जब गैस को कंप्रेस करना होता है तो ये सक्शन से अंदर आता है, फिर पिस्टन जब नीचे जाता है, और जब पिस्टन ऊपर आता है तो गैस कंप्रेस होकर फिर ये डिस्चार्ज आगे करता है डिस्चार्ज लाइन में कंडेंसर की तरफ। इसी तरीके से दोस्तों ये साइकिल काम करते रहता है। मैं पहले भी बता रहा हूँ और अभी भी बता रहा हूँ कि ज़्यादा डिटेल्स में हम लोग नहीं जा सकते क्योंकि बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा। और हम कोशिश करेंगे कि रोटरी का, रेसिप्रोकेटिंग का, सब चीज़ का एक अलग अलग वीडियो लेकर आए, किस तरीके से काम करता है प्रिंसिपल। तीसरा दोस्तों हम बात करते हैं कंप्रेसर। तीसरा कंप्रेसर जो है दोस्तों हमारा स्क्रॉल कंप्रेसर है। तो दोस्तों ये होता है हार्मेटिक टाइप। ये VRF VRV यूज़ और डक्टेबल्स वगैरह में मोस्टली यूज़ होता है। ये 3 फेज़ में चलता है, आप यहाँ पे पिक से देख सकते हैं। ये भी मतलब अगर ख़राब होता है तो फिर काटने के बजाय आपको कोई ऑप्शन नहीं बचता है, यानी कि यूज़ करो और थ्रो फेंको।
तो ये कुछ इस तरीके का पिक है, ये दिखता है। ये नॉर्मली VRV वगैरह में यूज़ होता है दोस्तों। अगर इसकी वर्किंग प्रिंसिपल की बात करें तो इसमें यहाँ पे आपको दो स्क्रॉल्स दिख जाते हैं। एक स्टेशनरी स्क्रॉल कहते हैं जिसे, और दूसरा जिसे कहते हैं रोटेटिंग स्क्रॉल या फिर ऑर्बिटिंग स्क्रॉल। तो होता क्या है दोस्तों, यहाँ पे एक स्क्रॉल मूव करता है और एक स्क्रॉल मूव नहीं करता है, दोनों आपस में अटैच होते हैं। और ये जो मूव करता है वो स्क्रॉल है, जब गैस अंदर आता है तो उसे कंप्रेस करके फिर डिस्चार्ज करता है। तो ये एक प्रिंसिपल है जिस तरीके से ये काम करता है। अब दोस्तों बढ़ते आगे हमारे अगले कंप्रेसर की तरफ। तो दोस्तों दूसरा कंप्रेसर हमारा चौथा नंबर में जो है स्क्रू कंप्रेसर है। स्क्रू कंप्रेसर दोस्तों 50 TR से 500 TR तक आता है। ये भी मोस्टली 3 फेस चिलर्स वगैरह में यूज़ होता है दोस्तों। ये मैं बता दूं कि VFD ऑपरेटेड होता है और ये ज़्यादातर सूटेबल होता है R134 और R22 गैसेस के लिए। आप देख सकते हैं इसका ये पिक है एक, कि स्क्रू कंप्रेसर किस तरीके से दिखता है जब चिलर्स वगैरह में लगा होता है। तो ये अंदर का व्यू नहीं है, ये आउटसाइड का व्यू है, किस तरीके से ये दिखता है। मैं आप लोगों को दोनों व्यूज़ दिखा रहा हूँ, एक आउटसाइड का और एक इनसाइड का। तो किस तरीके से ये काम करता है इसके बारे में भी देख लेते हैं हम। याद रखना ये चिलर्स में ही यूज़ होते हैं स्क्रू कंप्रेसर्स। तो अगर आप देखें यहाँ पे तो इसका जो वर्किंग प्रिंसिपल है, यहाँ पे आपको दो स्क्रूज दिख जाते हैं जिसे आप रोटर भी कहते हैं। एक मेल रोटर और एक फीमेल रोटर है। तो फीमेल रोटर क्या होता है दोस्तों, जो मेल रोटर होता है ये ड्राइव शाफ्ट से कनेक्टेड होता है मोटर से। तो मोटर जब जैसे घूमता है तो ये मेल रोटर को घुमाता है, और फीमेल रोटर जो फिक्स नहीं होता है सिमिलरली स्क्रॉल कंप्रेसर की तरह, तो उससे ही जब गैस सक्शन फ्लैंज से अंदर जाता है तो ये कंप्रेस होता है, फिर ये डिस्चार्ज से बाहर आता है। सिमिलरली है दोस्तों ये स्क्रॉल कंप्रेसर की तरह कह सकते हैं, लेकिन ये दोनों जो है सोए हुए होते हैं, दोनों सॉफ्ट या कहे रोटर्स। आगे बढ़ते दोस्तों, और हमारा जो अगला कंप्रेसर है ये है सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेसर। सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेसर दोस्तों 500 TR से 1000 TR और उसके एवब भी आता है। ये बहुत बड़ा कंप्रेसर्स होते हैं। पंप भी आते हैं, सेंट्रीफ्यूगल्स पंप भी आते हैं जो बहुत बड़े बड़े होते हैं। आप पिक में देख सकते हैं ये एक स्नेल टैप का बना हुआ होता है सेंट्रीफ्यूगल पंप की तरह। सिमिलरली इसका काम भी ऐसे ही होता है, सेंट्रीफ्यूगल पंप की तरह ही काम करता है ये। अगर इसकी डिस्क्रिप्शन में जाए तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पार्ट्स वगैरह हैं। तो ये क्या करता है दोस्तों, सक्शन साइड आपको दिख रहा है यहाँ से सक करता है, फिर ये जो अंदर रोटर होता है उसका ब्लेड इम्पैलर जिसे कहते हैं वो घूमता है और कंप्रेस करता है गैस को, फिर ये डिस्चार्ज से आपको आगे गैस भेजता है। तो दोस्तों ये था सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेसर। आपने सारे पांचों कंप्रेसर के बारे में देखा जो मोस्टली यूज़ होते हैं एसवीएससी में। और कोई ऐसा कोई क्वेश्चन हो या तो कमेंट्स में ज़रूर आए, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखने के लिए शुक्रिया। मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो के साथ।